सो हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे एक ब्यूटीफुल सा आम कफ। सो उसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने वायर लिया है। वायर को ट्विस्ट करके कुछ इस तरीके से हमने थिक कर लिया है। तो थिक करने के बाद मैं क्या करूँगी, यहाँ पर मेरे पास एक थिक वायर था, उसे के ऊपर मैं इसको रैप करूँगी। तो यहाँ पे टोटल 2 राउंड रैप करना है। रैप करने के बाद मैं इनमें बीट्स ऐड करूँगी। बीट्स ऐड करने के बाद कुछ इस तरीके के प्रोसेस से पूरे वायर को फिल करूँगी। वायर को फिल करने के बाद मैं इसमें चेन्स ऐड करूँगी, 2 हैंगिंग्स टाइप। तो कुछ इस तरीके से हमने दोनों साइड हैंगिंग्स भी ऐड करनी है। हैंगिंग्स ऐड करने के बाद इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो सो फॉलो फॉर मोर वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।